अभी रिवॉल्व करेंगे SOC जो SR1EK है, और इसमें ऑलरेडी थोड़ा सा पहले क्लीन किया हुआ है, यानी कि तो इसको मैं एक बार क्या लगाता हूँ, तो एक बार देख लेते हैं कि कितना क्लीन है, नहीं तो फिर वापस से इसको क्लीन करना पड़ेगा, है ना। तो ये रहा। इसको ऐसे क्लीन कर लेते हैं थोड़ा सा। अगर हाथ मार के देखूं तो इसमें ज़रूरत है क्लीनिंग का, तो इसको थोड़ा सा सुखा लेता हूँ मैं एयर से, और फिर इसको क्लीन करूँगा। चलो, इसको डिसोल्डर विक यूज़ करके क्लीन करेंगे ऐसे, है ना। इसका थोड़ा सा चाहिए बस। उनका सोल्डर भी चाहिए, क्योंकि इससे कनेक्ट नहीं हो रहा है ये। अब देखना है इसको, कि क्या ये अब है उस लायक इसमें बॉल लगाया जा सके। इसको हटा लेते हैं, नहीं तो इसको क्लीन होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये बॉल लगेगा नहीं इसके ऊपर। तो अब क्या चाहिए, स्टेंसिल। तो स्टेंसिल भी ले आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उससे पहले थोड़ा सा मैं इसको गर्म हवा देंगे, इसका क्या बोलते हैं कि इसके जो थिनर लग रखा है इसमें, इसको हटा देता हूँ। तो सही है। अब इसमें लगाएंगे हम फ्लक्स। तो ये हो गया।
अब लगना चाहिए, वरना ये तो सही है। अब इसमें लगाएंगे क्या हम, स्टेंसिल इसका। उससे पहले थोड़ा सा मैं अपना हाथ क्लीन कर लूँ, नहीं तो क्या होगा, इसका जो मेरा हाथ का जो फ्लक्स है उसमें लग जाएगा, और वो मैं नहीं चाहता, है ना। तो आते हैं फिर से वहीं पे। ये रहा स्टेंसिल इसका, और इसको पहले अलाइन करना है। चलो मैं इसको ऐसे ही अलाइन करता हूँ। अब होल मैच करते हैं एक बार के लिए कि होल मैच हुआ है या नहीं। तो लगभग होल मैच हो चुका है, इधर इधर इधर। अब रहेगा इसमें डालने का बॉल। क्या डालेंगे, बॉल। तो पेपर यूज़ करेंगे एक, जिसके हेल्प से हमारा जो एक्स्ट्रा जो बॉल्स हैं वो बच जाएंगे। तो ये रहा बॉल। सभी तो लग गया, और एक आध है जो मैं उसको हाथ से उठा कर लगा लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो क्या होगा, इधर उधर गिरेगा ये। जाते हैं माइक्रोस्कोप पे। एक आध बॉल नहीं लगा है जो, उसको अब मैनुअली लगाएंगे ताकि हमको हीट मारने में सुविधा हो। और स्टेंसिल के ऊपर लाइट पड़ने से लाइट रिफ्लेक्ट होता है, और उसके कारण से ये क्लियर थोड़ा सा दिखता नहीं है। तो कोई बात नहीं, हम लाइट कम कर लेंगे, है ना। अगर लाइट कम कर लेते हैं तो मेरे को नहीं दिखता है ठीक से। ये तो ये लगभग मतलब 17 लग चुका है अभी। अब इसको हमको करना क्या है, मेल्टिंग पॉइंट के लिए प्रिपेयर होना है। इसको प्रेस करके ऐसे। तो अभी एक एयर थोड़ा सा इसका फ्लक्स मेल्ट कर रहा हूँ मैं, है ना। फ्लक्स मेल्ट हो जाएगा, फिर बॉल का मेल्टिंग पॉइंट लाएंगे। तो अब यहाँ से शुरू करता हूँ मैं, इस साइड से। ये रहा, अब आने वाला ही है मेल्टिंग पॉइंट। थोड़ा सा मेरे को चाहिए अलग प्रोफाइल, 500 डिग्री और 50 एयर। तो ये रहा 500 डिग्री और 50 एयर।
मेल्ट हो रहा है बॉल। मेल्ट हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और पहले एक साइड का कर लेता हूँ, तब दूसरा साइड जाऊँगा मैं। तो ये हो गया। थोड़ा सा वेट करूँगा मैं ट्यूजर को शिफ्ट करने के लिए। तो ये हो गया ट्यूजर शिफ्ट मेरा। अब इधर देखते हैं। हम्म, तो अब एक बार के लिए वेरीफाई करना है मुझे। थोड़ा सा मैं लाइट बढ़ाऊँगा क्योंकि मेरे को कम दिख रहा है ना। तो यहाँ पे एक बॉल है जो ओवरलैप हो रखा है और एक इसमें है ही नहीं। और दूसरा, और कहीं पे दिक्कत नज़र नहीं आ रहा है। और ये एक बॉल है जो भाग के इधर आ गया है, डर गया ये बेचारा। तो फिर से थोड़ा सा फ्लक्स देंगे, क्योंकि मैं जान के फ्लक्स कम देता हूँ कि बबल्स क्रिएट ना हो, है ना। अब फिर से क्या करेंगे हम, एक जगह कोई प्रेस कर लेता हूँ मैं यहाँ पे। तो इधर से स्टार्ट करता हूँ अब, और लाइट कम कर लेंगे ताकि दिखे माइक्रोस्कोप में प्रॉपरली, वरना पता नहीं चलेगा ना। तो एक बॉल उड़ गया यहाँ से। जो बॉल उड़ गया है तो थोड़ा सा ऑर्गेनाइज कर लेता हूँ मैं। एयर प्लस हीट का ध्यान रखना है इधर, नहीं तो क्या होगा, सीपीयू निपट जाएगा। ये इधर का भी बैठ जाए, बस अपना हो गया काम। चलो, ये तो लग गया।
वापिस से वेरीफाई करना है मुझे कि कौन कौन सा जगह पे लगा है, कौन कौन सा जगह नहीं लगा है। लाइट बढ़ाता हूँ मैं। एक बॉल दिख रहा है कि नहीं लगा यार, ये क्या मजाक है। इतना मेहनत से लगा रहा हूँ और ये उड़ जाता है बॉल। थोड़ा सा इसको मैं बॉल को सीधा यहीं से कर लेता हूँ, तो उसके लिए ज़्यादा हीट चाहिए। और स्टेंसिल ऊपर आएगा अपने आप, मेरे को मालूम है ना। कोई दिक्कत नहीं है, आ जाए। तो चाहता ही यही हूँ कि ऊपर आ जाओ स्टेंसिल। चलो थोड़ा सा कूल हो जाए, बस कूल हो जाए, उसके बाद फिर इसको निकालता हूँ वहाँ से। पानी पी लो। डर गया मैं तो, मैं सोचा थिनर पी लिया, है ना। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है। चलो बॉल को सीधा कर लेते हैं एक बार के लिए। और सीधा करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे क्या, ट्यूज़र। और थोड़ा लाइट कम कर लूँ ताकि ये दिखे अच्छा से। ये हो गया। बस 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 बस, एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको थोड़ा सा हम क्लीन करेंगे ताकि हमें समझ में आए कि ये सही में क्लीन हुआ है, मतलब प्रॉपर लगा है या नहीं लगा है ना। ये हो गया। इसमें दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा कैसे कैसे, मतलब यहाँ से निकल रहा है। ये हो गया, बॉल गया, बन गया बॉल। देखो तरफ। सही है। अब इसको अब क्लीन कर लेंगे अपने ऐसे ही, ताकि जो वाइट वाला जो धब्बा ना रह जाए इसमें है ना। तो इसको क्लीन करके फिर से चेक करेंगे कि ये प्रोसेसर बचा है कि नहीं पट गया।
तो ये हो गया, बॉल लग गया इसमें। अब देखो कैसे बॉल लगाया हूँ मैं, एकदम मेरे को तो लग रहा है सही लगाया हूँ। बाकी आप लोग बताओ कमेंट करके कि कैसा है मेरा रिवॉल्विंग स्किल। बाकी थोड़ा सा टेस्ट करना रह गया यहाँ पे, तो टेस्ट करता हूँ मैं कि क्या ये बचा है या निपट लिया। तो है, लग तो रहा है बचा हुआ। सही है, सही है, बचा है। तो इसको हम लगाएंगे किसी दूसरे लैपटॉप में दूसरे टाइम पे, क्योंकि क्या है एक वीडियो में टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और लोगों को पसंद नहीं आता ज़्यादा तक देखने का। तो दूसरे वीडियो में लगाएंगे। तब तक लिए सभी को बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।